हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग की आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तम्मल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास वीवो का T4 अल्ट्रा डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी वीवो का T4 अल्ट्रा डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है, आने रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब आपको लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन आपकी लेके आते रहते हैं। कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। वैसे आपका सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट का स्पीकर की आवाज़ कम हो चुकी है या स्पीकर में साउंड ही नहीं आ रहा है। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, या हमारा मोबाइल पानी में उसका स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। स्पीकर रिगार्डिंग A to Z कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक फॉलो करना है, आपका प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। सिंपली आपको जाना है सबसे पहली बात तो सेटिंग में। जैसे आप सेटिंग में आओगे थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर की आवाज़ कम हो गई है, आन रही है। अगर गाइस यहाँ पर आपको लगता है अपडेट करने के बाद कोई प्रॉब्लम आ रहा है, तो कभी कभी होता क्या, जनरली वीवो के डिवाइस में अपडेट के साथ साथ कभी कभी बग आए थे, जिससे हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है, कम आवाज़ आ रही है, तो आपको सिंपली नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे, उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शॉर्टकट एंड एसबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे थोड़ा सा और नीचे आना, आपको यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको नीचे आना एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग एसबिलिटी के नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऑडियो एडजस्टमेंट पे आओगे तो आपको चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है, ठीक है। ये ऑडियो बैलेंस यहाँ से होता क्या है, अगर आपके डिवाइस में एक स्पीकर है तो एक को परमानेंटली बंद कर सकते हो हमेशा के लिए अपने मोबाइल के स्पीकर को। अगर दो स्पीकर हैं तो आप बॉटम या टॉप वाला स्पीकर जिसे भी आपको बंद करना है, एक को बंद कर सकते हैं। तो आपको चेक करना लेफ्ट है कि राइट है, तो यहाँ से आपको बीचों बीच में लगा देना डिफॉल्ट पे, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। बाई चांस किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, तो आपको एक बार इसे लेफ्ट या राइट कर देना है और दोबारा से बीचों बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, तो वो प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। तो आप इस सेटिंग को फॉलो कर देना सबसे पहली बात तो। देन आपको सिंपली आना बैक। अब किसी भाई का सवाल था स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, या किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। तो किसी भी आपको एक ब्राउजर पर जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे कि यहाँ पर आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर। इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, थोड़ा सा आपको ऊपर करना है, ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है, जो बॉर्डर से निकलता है आपको दिखाई दे रहा है। जैसे आप इस पर टैप करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। और एक और चीज़ बता दूँ, यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि हम गूगल पर हैं और वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा या चार्ज नहीं देना। चलिए हम एक बार क्लिक करते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा एंड पूरी तरह से स्पीकर क्लीन साफ हो जाएगा, पानी धूल डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। तो आप इसे 2-3 बार ट्राई कर सकते हैं, 20-20 सेकंड तक चला देना। इस पर टैप करने से ऑन होगा, इसी पर टैप करने से ऑफ होगा, ठीक है। देन सिंपली आपको आना है बैक। तो गाइस यहाँ पर इतनी कुछ सेटिंग, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब पाइप पर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।